वृंदावन, जहाँ हर कण में प्रेम धड़कता है, जहाँ हर श्वास में कृष्ण बसते हैं। इन्हीं पवित्र दिनों में गांव के लोग एक नई परंपरा को निभाते हैं, गोवर्धन पूजा। कृष्ण ने सभी को समझाया कि असली पालनहारा तो गोवर्धन पर्वत है, जो वर्षा देता है, घास देता है, गाय पालता है और सबको जीवन देता है। गांव के लोग एक स्वर में बोले, हाँ, आज हम इंद्र नहीं, गोवर्धन की पूजा करेंगे। फिर कूर्म नवमी की सुबह गायों को सजाया गया, रंगोली बनी, दीप जले और गोवर्धन के चारों ओर भव्य परिक्रमा शुरू हुई। कृष्ण मुस्कुराए, उनकी आंखों में करुणा थी और हृदय में कर्तव्य। परंतु देवराज इंद्र को यह बात स्वीकार न हुई। उन्होंने गर्जन किया, वृंदावन वालों, तुमने मेरा अपमान किया। क्षण भर में काले बादल घेर आए, बिजलियां चमकी, आंधी, तूफान और मूसलाधार वर्षा ने सबको भयभीत कर दिया। डरे हुए लोग कृष्ण के पास आए, कन्हैया, अब हम क्या करें? कृष्ण हल्के से मुस्कुराए और अपनी कोमल छोटी उंगली से उठाया पूरा गोवर्धन पर्वत। हाँ, वही पर्वत जो हजारों गांव संभाल सकता है। उसे एक बालक ने अपनी उंगली पर थाम लिया। 7 दिन 7 रात कृष्ण खड़े रहे और पूरा वृंदावन उस पर्वत की छाया में सुरक्षित। वर्षा थमी, इंद्र ने अपनी गलती स्वीकार की और एक रात पूरा ब्रज एक मधुर प्रकाश से भर गया। पूर्णिमा का चांद वृंदावन को चांदी से ढक रहा था। कृष्ण ने बांसुरी बजाई और वह स्वर रूह को पिघला देने वाला था। गोपियां दौड़ी चली आईं और फिर आरंभ हुई रासलीला, जहां हर गोपी को लगा कि कृष्ण सिर्फ उनके साथ हैं, क्योंकि वहां प्रेम था, शुद्ध, निर्मल, निष्काम प्रेम। समय बीता और मथुरा में संकट आया। कृष्ण ने अपने मित्र उद्धव को वृंदावन भेजा ताकि वे गोपियों को ज्ञान दे सकें और समझा सकें कि कृष्ण अब ब्रज नहीं आएंगे। उद्धव पहुँचे, उन्होंने मंत्र, शास्त्र, योग सब समझाया, पर गोपियों ने एक ही उत्तर दिया, हमें ज्ञान नहीं चाहिए, हमें तो बस कृष्ण चाहिए। उद्धव स्तब्ध रह गए। उन्हें पहली बार समझ आया कि दुनिया का सारा ज्ञान एक पल के सच्चे प्रेम के सामने छोटा है। उद्धव ने कृष्ण से कहा, प्रभु, मैं तो सीखने गया था, सिखाने नहीं। पर वृंदावन की मिट्टी ने मुझे सिखा दिया कि प्रेम ही परम सत्य है। कृष्ण मुस्कुराए और बोले, उद्धव, यही मेरा ब्रह्म ज्ञान है। जो प्रेम को समझ ले वह मुझे समझ लेता है। वृंदावन की गलियों से लेकर हर भक्त के हृदय तक कृष्ण आज भी यही संदेश देते हैं, भक्ति ज्ञान से ऊंची है और प्रेम भक्ति से